अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है मोहम्मद मोइज़ुद्दीन और यहाँ पे आज मैं नलगुंडे में हूँ। तो नलगुंडे में बहुत तेज़ बारिश पड़ रही है, बहुत। देखो गाइस, बिजली भी कड़क रही है। तो ये दोनों मेरे भाई हैं और एक मेरा भाई इधर है। और बहुत तेज़ बारिश पड़ रही है गाइस, बहुत ठंडा ठंडा पानी। देखो बारिश हो रही है गाइस, बिजली आपको यकीन नहीं हो रहा शायद, देखें नीचे बिजली भी कड़क रही है बहुत। हमें तो बहुत डर हो रहा है गाइस। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और तुम लोग नए लोग हैं तो सब्सक्राइब करिएगा गाइस, प्लीज यार, प्लीज। बाय बाय। देखिए झाड़, देखिए। अरे भाई मैं उठ के जा रहा हूँ गाइस। लाइक है 3000। लाइक एंड सब्सक्राइबर कर दो यार प्लीज। मेरा चैनल बहुत कम पे चल रहा है यार, प्लीज यार भाई लोग, प्लीज। गुड बाय यार, बाय बाय। सब्सक्राइब यार। और बिजली देखो यार कितनी बहुत तेज कड़क रही है भाई। भाई बिजली देखो यार बहुत तेज पड़ी है। देखो यार, देखो भाई गाइस, आवाज़ देखो गाइस। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिएगा भाई, बेल आइकन दबा देना। और वो नीचे ब्लैक कलर का बटन रहता है, वो दबा दिएगा। बाय बाय गाइस, बाय बाय।